तुम एक ऐसी स्त्री बनना कि श्रृंगार तो करना पर संघर्ष से ना डरना। तुम्हें गिराने वाले बहुत मिलेंगे पर तुम खुद को खुद ही उठाने की हिम्मत रखना। हाथों में तुम्हारे किसी का दिया फूल हो ना हो, मगर खुद के कमाए पैसे जरूर रखना। इस दिखावे की दुनिया में अपने मन में ज्ञान का भंडार रखना। दिल में दया जरूर रखना पर छल कपट की समझ